पछे राज्य में ह्रास पाई तापमात्रा बढ़ी शीत फुलबाणी में राज्य में सर्वनिम्न तापमात्रा रेकर्ड होईछि। आगकू शीत आहुरी बढ़िबो बोली आकलन करा जाउछि। सक्रिय हेबो गुरुचाप क्षेत्र आउ 14 रु बढ़िबो शीत। विगत 2 दिनर तापमात्रा अनुसार उपकूल ओडिशा रे आर्द्रता रहुथिबारु तापमात्रा रे विशेष ह्रास परिलक्षित होई नाही, किंतु पश्चिम आभ्यंतरीण एवं दक्षिण ओडिशा रे पारद यथेष्ट कम रहुछि। तेबे आगामी 4 रु 5 दिन मध्य पारद आहुरी खसिबा नहीं पूर्वानुमान करा जाइछि। फଳରେ राज्य शीतर प्रकोप वृद्धि पाइब। गत 2 दिन हेलाणी जेपरि भाव ठंडा पड़ुछि विभिन्न अंचल में सर्वनिम्न तापमात्रा बोध रेकर्ड होइछि। वर्तमान फुलबाणी में शीत बढ़ुछि एवं शीत टिके आश्वस्ति मध्य आनी देइछि विभिन्न वर्गर लोकंक भितर जो माने मॉर्निंग वॉक करूछंती, जो माने डेली एक्सरसाइज रे रहुछंती, सेमानक पई खुशीर माहौल। आम एने अधिक टिके चर्चा करबा एवं ता सहित सूचना मध्य नेबा। सहयोगी आमर प्रशांत जेना अछंती आम सहित अधिक सूचना पाई। प्रशांत, शीत वर्तमान टिके अधिक अनुभूत हेलाणी, केमिति कोन सेठारे ठंडा पड़िछि, केमिति ठंडा पाग को अनुभव करूछंती लोके? कंधमाल जिले में बर्तमान जब पहली शीत कथा कह पहली शीत कार्तिक पूर्णिमा पर घन कुहुड़ी सांग को हल्का ठंडा अनुभूत होता। बर्तमान एवं 3 रु 4 दिन है घन कुहुड़ी रोचे सका सका एवं ठंडा अनुभूत होती। हठात तापमात्रा कमी 12 डिग्री कंधमाल जिलार जो फुलबाणी रही फुलबाणी सहर में 12 डिग्री रही है, दारिंगबाड़ी में 14 डिग्री तापमात्रा रही। आज जब गत काली कथा जब कह गत काली दारिंगबाड़ी तापमात्रा कम रही, कारण जो कंधमाल जिलार जो रही ओडिशार काश्मीर दारिंगबाड़ी ताकू ओडिशार काश्मीर बोली कह जाए। बर्तमान से पारद धीरे धीरे कमुची, जहाँफल आम देखा पाऊँ पर्यटक मैंने धीरे धीरे कंधमाल जिला को धीरे धीरे आसवा आरंभ कले। जो कंधमाल जिलार जो प्राकृतिक सौंदर्य रही उपभोग करने बर्तमान बाहर पर्यटक आसिले जो ठंडा रही ठंडा को अनुभव करने जो स्थानीय बासिंदा सकाल सकाल आम देखा पाऊँ मॉर्निंग वॉक करने जाते। जो पड़िया रही पड़िया जो वरिष्ठ नागरिक हो कि युवक मैंने हो से व्यायाम करते निजे को फिट रखापी। आम सहित अच्छा स्थानीय जो बासिंदा रही केमी अनुभव कर सकाल ठंडा को आगे रही परिवेश रही कौन कह शीत केमी अनुभव कंधमाल शीत आगमनटा बहुत मजादार होता है अधिकांश समय। कंधमाल जिते शीत आगमन होता है गरम टा धीरे धीरे कमी कमी जाए, सही समय लोके निश्चिंत कंधमाल शीत एवं प्रकृति को उपभोग करने सकाळे उठती एवं पदचाल भी करती एवं धीरे धीरे कुड़ीटा को भी उपभोग करती। ये हूँ कंधमाल सौंदर्य ये माने शीत आगमन अवस्था। तेणुक आम जिले में काश्मीर ओडिशार काश्मीर जोटा कि दारिंगबाड़ी रही दारिंगबाड़ी को आसवाई पर्यटक माने भी धीरे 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 एइटर परिवेश एइटर तापमात्रा को उपलब्धि करिकी से माने भी धीरे धीरे आसंती एवं एथिगुरे पर्यटक मानन को भी सुविधा देवा पई जेते हमर लॉज अछि से माने भी प्रस्तुत हो जांती जे पर्यटक आसले कोट रहिबे किंति रहिबे। सेतिरे हमर किछि लोकल विजिटर भी अछंती, किछि गाइड्स अछंती, से माने भी कोऑपरेट करंती। किंतु सब निर्भर करूची कंधमालर शीत उपरे निर्भर करुच्ची, कंधमालर घन कुहुड़ी उपरे निर्भर करुच्ची, प्रकृति उपरे निर्भर करुच्ची। को उपभोग करने ओडिशार कोण अनुकोण कंधमाल को आसंती। निश्चित भाव बर्तमान हल्का ठंडा रही कुहुड़ी रोचे आगामी दिन आशा कर ठंडार परिमाण बढ़ निश्चित भाव में जहाँ देखा जाउची प्रकृति परिवर्तन आगामी दिन ठंडा निश्चित बढ़िबो एवं बढ़िया संगे संगे घन कुहुड़ी जो मजादार दृश्य गुड़ाक भी आमको देखा मिल। कंधमाल जो प्रकृति राणी जो कंधमाल शाल बण विभिन्न प्रकार जो जंगल सौंदर्यपूर्ण जंगल गुड़ाक उपभोग निश्चिंत सौंदर्यमय रहिबो। आम कंधमाल को लगिक रही कलिंगा घाटी में भी बहुत सौंदर्य देखा मिले शीत दिन आगमन एवं दारिंगबाड़ी दासिंगबाड़ी राइकिया उदयगिरी ए सबू पाखापाखि अंचल बालीगुड़ा बेलघर ए अंचल आमर शीत दिन आगमन बहुत सौंदर्य दृश्य गुड़ाक देखा मिले। सेटा को उपभोग करने आम ओडिशार कोण अनुकोण कंधमाल को पर्यटक माने आसंती एवं आमर लोकल लोक भी सेमानकु को सहयोग करती। निश्चित भाव स्थानीय बासिंदा कहते जो पर्यटक मैंने कंधमाल जिला को आसवे समस्त रोचे कि पर्यटक आसवे सुविधा को देखुं ये जो परिवेश रही कंधमाल जिलार परिवेश रही जो ठंडा रही आपको समस्ते कंधमाल जिलार समस्ते अपेक्षा करते निहाती भाव ठंडा को अपेक्षा करथांती, ठंडा को उपभोग करथांती एवं ये ठंडा समय रे
किपरि अधिकरू अधिक पर्यटक सेठाकु सो छुटंती तार दृश्य मध्य विगत वर्ष मानकर नजर आसी एथर थंडा आरंभ होईछि एवं आश्वस्ति नहीं आसी कंधमालवासी मनरे। धन्यवाद प्रशांत सविशेष तथ्य।